हेलो मिस वसुंधरा जी, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस वसुंधरा प्लीज़ पिक अप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है वसुंधरा जी। प्लीज़ 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना। मिस वसुंधरा प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है वसुंधरा जी। प्लीज़ फ़ोन उठाइए वरना फ़ोन कट जाएगा, बाद में पछताना पड़ सकता है आपको मिस वसुंधरा जी।